أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات. كيسے هدایت دے اللہ تعالیٰ اس قوم کو كفروا بعد إيمانهم جنہوں نے کفر کیا اپنے ایمان کے بعد وشهدوا اور جنہوں نے گواہی دی ان الرسول حق کہ رسول حق ہیں وجاءہم البینات اور آ گئیں ان کے پاس روشن نشانیاں. پچھلے آیات میں اللہ رب العالمین یہود و نصارہ کو مخاطب فرما کر اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کا ذکر فرمایا ہے اور ایسی چیزیں بیان فرمائی ہیں کہ جس سے یہود و نصارہ کو واعظ کرنے میں مدد مل سکتی ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کا ذکر کیا کہ کس طرح یہ لوگ وعدے کو توڑتے ہیں جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانا اور آپ کا انکار کرنا آپ کے ساتھ کفر کرنا بھی شامل ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانا یہ بھی اصل میں وعدہ خلافی ہے, کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو نبی مبعوث فرماتے ہیں تو گویا کہ اللہ کی طرف سے لوگوں کے لیے ایک وعدہ ہو جاتا ہے کہ آپ نے گویا کہ لوگوں نے اللہ سے وعدہ کر لیا ہے کہ اس رسول کی اطاعت ہوگی اور اس رسول کی اللہ کے حکم سے بات مانی جائے گی. اور لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک وعدے میں بندھے ہوئے ہیں, وہ وعدہ الست ہو یا اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ السلام کے ذریعے بھی لوگوں سے وعدہ کرتے رہے کہ لوگوں پر اللہ کا حق ہے کہ اللہ کی بات مانی جائے, اللہ کی اطاعت کی جائے, اللہ پر ایمان لایا جائے, اللہ کی طرف سے اتری ہوئی وحی اس پر ایمان لایا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ وعدہ خلاف بھی ہیں, یہ اللہ اور رسول کی بات بھی نہیں مانتے, اور پھر یہ جو ان پر کتابیں اتری تھیں ان کتابوں میں انہوں نے تحریف بھی کی ہوئی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے جو نبیوں سے وعدہ لیا ہے کہ نبیوں کی موجودگی میں رسول آ جائے جو ان کی تصدیق کرنے والا ہے, تو نبیوں نے اللہ کو یہ وعدہ دیا ہے کہ وہ اس آنے والے رسول پر ایمان لائیں گے اور اس کی مدد کریں گے. تو جب رسول بھی پابند ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر آ جائیں تو رسول بھی ان پر ایمان لائیں اور ان کی مدد کریں, ان کا ساتھ دیں, تو پھر رسول کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کرنے والوں کو یہ کیسے زیبا ہے کہ وہ اپنی طرف سے کہیں ہم یہودیت پر ہی قائم ہیں, ہم عیسائیت پر ہی قائم ہیں, ہم تورات کو مانتے ہیں, ہم انجیل کو مانتے ہیں, بس ہم تو وہی مانیں گے جو ہم پر نازل ہوا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دین اسلام کو قبول کرنا چاہیے, یہی تمام انبیاء کرام علیہ السلام کا دین تھا اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے. اور اللہ نے فرمایا کہ دین اسلام کے علاوہ کوئی دین اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد دین اسلام وہ ہے اب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا, اب وہ پچھلے شریعتوں کی تصدیق بھی کرتا ہے اور وہ مہیمن بھی ہے پچھلی شریعتوں پر. اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ, جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے وہ اس سے قبول نہیں ہو سکتا, چاہے وہ اپنے آپ کو پچھلی کتابوں کا, پچھلے نبیوں کا پیروکار ہی کیوں نہ کہنے والا ہو. اب دین اسلام کے علاوہ, اب قرآن کریم کے علاوہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, شریعت محمدیہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کے علاوہ اب کوئی چیز قابل قبول نہیں ہے, ایسا بندہ آخرت میں خسارے میں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کی مذمت کی اور اسلام کی اہمیت حقانیت واضح فرمائی. پھر اللہ فرماتے ہیں کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وشہدوا ان الرسول حق, کیسے اللہ ہدایت دے اس قوم کو جنہوں نے کفر کیا ایمان لانے کے بعد. وہ ایمان لے آئے تھے, ایمان لانے کے بعد انہوں نے کفر کیا, وہ شہید ہو اور انہوں نے گواہی دے دی تھی
अन्न रसूल हक के रसूल हक हैं, ईमान ले आए थे, रसूल के हक होने की गवाही दे दी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वजाअहुमुल बय्यिनात, और उनके पास रोशन निशानियां भी आ गई थी। तो ईमान लाने के बाद, रसूल के हक होने की गवाही देने के बाद, रोशन निशानियां आने के बाद जो कुफर इख्तियार कर ले, जो मुर्तद हो जाए, तो ये कितना बड़ा जुर्म है। जिस तरह दीन इस्लाम को कबूल न करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद यहूदियत पर ईसाईयत पर कायम रहना, तौरात और इंजील के मानने का दावा करते रहना, इस्लाम कबूल न करना, ये बहुत बड़ा जुर्म है। इसी तरह इस्लाम कबूल करने के बाद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक मानने के बाद, रोशन निशानियां आने के बाद फिर कुफर कर लेना, ये कितना बड़ा जुर्म है। ये तो उससे भी बड़ा जुर्म है। जो बंदा मुसलमान ही नहीं है वो काफिर है, उसने इस्लाम कबूल नहीं किया, बहुत बड़ा जुर्म है। एक बंदा इस्लाम कबूल करके फिर कुफर करे तो वो काफिर भी हो गया और उसने इस्लाम पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम भी लगाया है। जैसे पिछले लेक्चर्स में मैंने वाज़े किया कि किस तरह यहूदियों ने साजिश रचाई थी कि सुबह ईमान ले आओ और शाम होने से पहले पहले कुफर कर लेना, मुर्तद हो जाना, तो लोग समझेंगे कि इस्लाम के अंदर ही ख़राबी थी कि इतने पढ़े लिखे लोग मुसलमान होने के बाद उन्होंने इस्लाम को छोड़ दिया है। तो तुम्हारी देखा देखी बहुत से नौ मुस्लिम नए नए मुसलमान होने वाले, वो भी लालहम यरजिऊन, वो भी इस्लाम से फिर जाएंगे। तो इस्लाम लाने के बाद कुफर करना, इस्लाम से मुर्तद होना, ये एक तो कुफर है और नंबर दो ये इस्लाम के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी साजिश भी है। लिहाजा एक काफिर अगर मुसलमान नहीं होता इस्लाम के अंदर, अल्लाह के दीन के अंदर, उसकी सज़ा दुनियावी नहीं है, दुनिया में उसके लिए अल्लाह ने सज़ा नहीं रखी। लेकिन अगर एक शख्स मुसलमान होने के बाद काफिर हो जाए, मुसलमान होने के बाद मुर्तद हो जाए, उसकी तो दुनिया में भी सज़ा रखी है कि उसको कत्ल कर दिया जाए। जो शख्स मुर्तद हो जाए, सही बुखारी के अंदर, दीगर सही अहादीस के अंदर मौजूद है, तो उसकी सज़ा कत्ल है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग ईमान लाने के बाद और रसूल के हक होने की गवाही देने के बाद, रोशन निशानियाँ आने के बाद फिर उन्होंने कुफर किया, अल्लाह वैसे लोगों को हदायत कैसे दे? इनका जुर्म तो बहुत बढ़ गया है, ये अल्लाह के यहाँ कितने नापसंदीदा हैं। ये काफिर भी हैं और सिर्फ काफिर नहीं है, साथ साथ मुर्तद भी हैं। वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल ज़ालिमीन, और अल्लाह नहीं हदायत देता ज़ालिम कौम को। इनसे बड़ा ज़ालिम कौन है? और मैं वजाहत कर चुका हूँ कि असल जुल्म क्या होता है। हमारे यहाँ आमतौर पर लोग समझते हैं कि जुल्म से मुराद किसी दूसरे पर इंसान ज़्यादती करे, सरकशी करे, चोरी करे, डाका मारे, किसी का हक मारे, तो ये जुल्म है। हालांकि हकीकी जुल्म क्या है, ये भी चीज़ें जुल्म में शामिल हैं, लेकिन हकीकी जुल्म क्या है, यानी अल्लाह की बात ना मानना, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मुखालफत करना, दीन इस्लाम को कबूल ना करना या कबूल करने के बाद मुर्तद हो जाना, ये है असल जुल्म। अब अगर एक बंदा इस्लाम कबूल किए बगैर वो कुफर पर कारबंद है, वो भी जालिम है, चाहे वो किसी दूसरे पर बकायदा अमली तौर पर कोई ज़्यादती करे या ना करे, चाहे वो किसी दूसरे का हक मारे या ना मारे, चाहे वो किसी दूसरे की चोरी करे, डाका मारे या ना मारे, किसी दूसरे को डराए, धमकाए, कत्ल करे, फसाद करे या ना करे, काफिर शख्स वो जालिम है। इसी तरह एक मुसलमान शख्स इस्लाम का दावा करके, इस्लाम तो नाम ही आफियत का है, इस्लाम तो नाम ही बचाव का है, मुसलमान होता ही वो है, अल मुस्लिम मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान तो वो है कि दूसरे मुसलमान और काफिर भी उसकी ज़बान और उसके हाथ से महफूज रहें। तो काफिर शख्स वो दूसरे पर कोई जुल्म ज़्यादती करे तब भी वो ज़ालिम है, दूसरे पर जुल्म ज़्यादती ना करे, अपनी ज़ात पर जुल्म करे, कुफर करके, शिर्क करके, अल्लाह के नाफरमानी करके,
उसके फौरी असरात दूसरों पर पड़ रहे हैं या नहीं पड़ रहे, वो जालिम ही है। और इसी तरह एक शख्स मुसलमान होते होते भी जालिम हो सकता है, अगर वो मुसलमान होते होते अल्लाह की नाफरमानी करे। असल में जुल्म से मुराद अल्लाह की नाफरमानी, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम को ना मानना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो शख्स इस्लाम लाने के बाद, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक मानने के बाद, रोशन निशानियां आने के बाद कुफर करे, तो ये जालिम लोग हैं। अल्लाह ऐसे लोगों को कैसे हदायत दे? अल्लाह जालिमों को कभी भी हदायत नहीं देते। उलाइक जज़ाउहुम, ये लोग हैं जिनका बदला ये है जो इस्लाम लाने के बाद कुफर करें, मुर्तद हो जाएं, इनका बदला ये है। अन्ना अलैहिम लानतल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमाइन, कि बेशक इनके ऊपर लानत है अल्लाह की और फरिश्तों की और सब लोगों की। एक तो उनकी दुनिया की सज़ा है, वो तो है ही, उसके अलावा ये लानती लोग हैं, इन पर अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है और सब लोगों की लानत है। सब मखलूकात ऐसे लोगों पर लानत करती हैं और सबसे बढ़कर अल्लाह की लानत होती है। और अल्लाह की लानत का क्या मतलब होता है? अल्लाह की रहमत से दूरी। इस दुनिया में और आखिरत में जिस इंसान के लिए अल्लाह की रहमत नहीं है, उसके लिए बचता ही क्या है? कुछ भी नहीं बचता। इंसान दुनिया के अंदर, आखिरत के अंदर इंसान को अगर सहारा है तो अल्लाह की रहमत का सहारा है, और किस चीज़ का सहारा है? तो अगर अल्लाह की रहमत ही नहीं होनी तो फिर क्या होना है? तो लानत का मतलब है कि अल्लाह की रहमत किसी पर ना हो, कोई अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाए तो कहते हैं कि इस शख्स पर अल्लाह की लानत हो गई। फरिश्तों की और लोगों की लानत का मतलब ये है कि फरिश्ते और लोग वो दुआ करें कि ऐसा शख्स अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाए। अल्लाह की रहमत से महरूमी ये बहुत बड़ा वबाल है। इससे बड़ा वबाल दुनिया और आखिरत में क्या हो सकता है इंसान के लिए? कोई नहीं हो सकता। इसीलिए एक दूसरे पर लानत करने से मना किया गया। एक मुसलमान अगर दूसरे मुसलमान से नाराज़ हो, कोई उनका आपस में इख्तलाफ हो, कोई किसी दूसरे पर लानत ना करे। सही हदीस के अंदर, सही बुखारी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लानुल मुमिनी का कत्ल ही, एक मुसलमान पर लानत करना उसको कत्ल कर देने के मुतरादिफ है। सही हदीस है बिल्कुल। हमें देखने में नज़र नहीं आता ज़ाहरी तौर पर कि लानत कर देते हैं आराम से। फरमाया कि किसी मोमिन पर लानत करना उसको कत्ल करने के मुतरादिफ है। ये इतनी बड़ी बद्दुआ है अल्लाह की रहमत से दूरी, इससे बड़ी बद्दुआ हो क्या सकती है? और जो बंदा किसी पर लानत करता है, अगला बंदा लानत का मुस्तहिक अगर ना हो, तो ये लानत का लफ्ज़ ये इतना मनहूस है कि इसको ना दुनिया के अंदर पनाह मिलती है, ना आखरत, ना इसको आसमानों के अंदर, ना ज़मीन के अंदर पनाह मिलती है, ना आसमानों के अंदर पनाह मिलती है। एक शख्स दूसरे पर लानत करता है तो वो लानत का मनहूस लफ्ज़ वो इस शख्स से अगले शख्स की तरफ जाता है। अगर अगला शख्स लानत का मुस्तहिक हो तो उस पर पड़ जाता है, अगर अगला शख्स लानत का मुस्तहिक ना हो तो वो लानत का लफ्ज़ इतना मनहूस है। अब वो देखता है अगला शख्स तो लानत का मुस्तहिक नहीं था, तो अब वो जगह तलाश करता है ज़मीन के अंदर, उसको कहीं जगह नहीं मिलती। फिर वो आसमान की तरफ चढ़ता है, उसको आसमान में जाने की जगह नहीं मिलती, तो वो फिर घूम घुमा कर वापस लानत करने वाले पर लौट आता है। अगर एक शख्स किसी पर लानत करे और अगला बंदा लानत का मुस्तहिक ना हो, तो लानत करने वाला लानती हो जाता है, अल्लाह माफ़ करे। जैसे किसी की तकफीर करने वाले, उसका भी यही मामला है। तो लानत जो है ये इतना बड़ा मामला है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे काफिरों पर जो बकायदा यानी ईमान के बाद काफिर हो गए हैं, मुर्तद हो गए हैं, इनका बदला ये है दुनियावी सज़ा के अलावा कि इन पर अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है और सब लोगों की लानत है। खालिदीन फीहा, ये हमेशा हमेशा रहेंगे उसमें। किस में हमेशा रहेंगे? यानी अल्लाह के अजाब में, जिस पर लानत है दुनिया में भी, उससे बड़ा महरूम कौन है? और आखिरत में वो बंदा कहाँ जाएगा? वो अल्लाह के अजाब में मुबतला होगा। तो वो अल्लाह के अजाब में, जहन्नम में हमेशा हमेशा रहेंगे ये लोग। ला युखफ्फ अन्हुमुल अज़ाब, नहीं हल्का किया जाएगा उनसे अजाब। वला हुम युंज़रून, और ना वो ढील दिए जाएंगे। ये अल्लाह के अजाब में हमेशा रहेंगे जो लोग मुर्तद हो गए,
इस्लाम लाने के बाद, तो ऐसे लोग वो जहन्नम में हमेशा हमेशा रहेंगे, इनके लिए हमेशगी की जहन्नम है। वली याज़ुबिल्ला ला युखफ़फ़ अन्हुमुल अज़ाब, इनके लिए अज़ाब हल्का नहीं होगा। जहन्नम में जाने के बाद अज़ाब बढ़ तो सकता है जहन्नम में आग की सूरत में, और वो आग भी दुनिया की आग की तरह नहीं है, अल्लाह माफ़ करे, वो दुनिया की आग से भी 70 गुना ज़्यादा सख्त आग है। दुनिया की आग काबिल बर्दाश्त नहीं है, दुनिया की आग में जाना तो बहुत बड़ा अज़ाब है, आग का अज़ाब सबसे बड़ा अज़ाब है, आग के अंदर जाना तो बहुत बड़ी बात है, इंसान से आग की तपिश ही बर्दाश्त नहीं होती, इंसान थोड़ी देर के लिए आग के ऊपर अपना हाथ नहीं रख सकता, आग के कुछ ऊपर भी आग की तपिश ही इतनी ज़्यादा होती है। आग छोड़िए, इंसान से गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, तो आग कैसे बर्दाश्त होगी, और फिर जहन्नम की आग तो दुनिया की आग से भी 70 गुना ज़्यादा सख्त है। दुनिया के अंदर तो इंसान, अल्लाह माफ़ करे, अगर उसे आग में डाला जाए या उसे आग लग जाए वो फिर ख़त्म हो जाता है, उसकी तकलीफ़ ख़त्म हो जाती है कुछ देर बाद, लेकिन जहन्नम की आग तो अल्लाह माफ़ करे, जहन्नम के अंदर तो मौत है ही नहीं, तो ये हमेशा हमेशा की तकलीफ़ और हमेशा हमेशा का अज़ाब, और ये अज़ाब कभी हल्का नहीं होगा, कभी हल्का नहीं होगा, ये बढ़ तो सकता, कम नहीं हो सकता। ला युखफ़फ़ अन्हुमुल अज़ाब, इनसे अज़ाब हल्का नहीं होगा। जहन्नम क़यामत का दिन कितना बड़ा दिन है, हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है ना, दुनिया की ज़िंदगी आरज़ी ज़िंदगी है, दुनिया और आख़िरत का मुकाबला ऐसे है जैसे इंसान सफ़र करते हुए कहीं थोड़ी देर सस्ता ले, दुनिया की तो कोई हैसियत नहीं है आख़िरत के मुकाबले में, दुनिया की लंबाई कोई नहीं है आख़िरत के मुकाबले में, दुनिया की ज़िंदगी उसकी आख़िरत की ज़िंदगी के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं है, तो आख़िरत की ज़िंदगी हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है, हज़ारों लाखों करोड़ों साल वो कितने हैं वो अल्लाह को पता है, हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है, तो उस हमेशा हमेशा की ज़िंदगी में इंसान हमेशा अज़ाब में रहे। देखिए, अगर अज़ाब लंबा हो जाए, अगर वक्ती अज़ाब हो वो ज़्यादा भी हो तो वो हल्का अज़ाब होता है, वक्ती तकलीफ़ हो अगर वो ख़त्म हो जाए तो वो ज़्यादा तकलीफ़ भी हो वो हल्की होती है, थोड़ा अज़ाब हो लेकिन दायमी हो तो ये बहुत बड़ा अज़ाब होता है। एक इंसान को ऐसी तकलीफ़ हो जो ख़त्म ना हो, मुस्तकिल नज़ला ज़ुकाम ही इंसान के लिए कितना बड़ा वबाल बन जाता है, थोड़ा सा इंसान को जो है वो चुक पड़ जाए, बल पड़ जाए, इंसान कहता है काश कि मेरा बल ठीक हो जाए, इंसान से गर्दन हिलाना मुश्किल हो जाता है, ये थोड़ा सा लंबा हो जाए ये तो कितनी मुश्किल है इंसान के लिए। कोई ऐसी बीमारी हो जाए, अल्लाह माफ़ करे, शुगर और ब्लड प्रेशर टाइप चीज़ें, तो इंसान सोचता है कि मेरे साथ क्या हो गया है, तो बहुत सख्त अज़ाब और फिर हमेशा का अज़ाब जिसके अंदर कोई कमी नहीं है, एक दिन भी वह अज़ाब हल्का नहीं होगा, कुछ लम्हे के लिए भी वह अज़ाब हल्का नहीं होगा। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, वक़ाल अल्लज़ीन फ़िन्नार लिख़ज़नति जहन्नम अदऊ रब्बकुम युख़फ़फ़ अन्ना यौमन मिनल अज़ाब, जो लोग जहन्नम में हैं वो जहन्नम के दरोगों से कहेंगे, जहन्नम के जो पहरेदार हैं, जहन्नम में अल्लाह ने फ़रिश्ते मुकर्रर किए हुए हैं, बड़े ताकतवर किस्म के, बड़े सख्त दिल, बड़े खौफनाक सूरतों वाले फ़रिश्ते अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं, तो काफिर लोग जहन्नम के दरोगों से कहेंगे, उदउ रब्बकुम युखफ्फ अन्ना यौमन मिनल अज़ाब, के तुम अपने रब को पुकारो, हमारी तो वो सुनता नहीं है, हम तो उसको पुकार पुकार के थक गए हैं, हमारी तो वो सुनता ही नहीं, हमें तो शायद भूल गया है, हमारी सुनता ही नहीं है, तुम अपने रब को पुकारो, शायद तुम्हारी सुन ले कि हमसे एक दिन अज़ाब हल्का कर दिया जाए, ख़त्म भी ना किया जाए, हल्का ही कर दिया जाए। क़ालू अवलम तक तातीकुम रुसुलुकुम बिलबैनात, वो जहन्नम के दरोगा कहेंगे, क्या तुम्हारे पास रसूल नहीं आते थे, तुम्हारे पास रोशन निशानियाँ अल्लाह की आयात नहीं लाते थे। क़ालू बला, वो कहेंगे हाँ ज़रूर लाते थे। तो फरमाया, अल्लाह की अहकाम को ना मानने और कुरान और हदीस को ना मानने, अल्लाह की रोशन निशानियों को ना मानने की सज़ा ये है कि फ़द्ल, और तुम खुद ही बुलाओ, हम तो नहीं जुर्रत करते, हम अल्लाह को पुकारें, तुम खुद ही पुकारो। वमा दुआउल काफिरीन इल्ला फी ज़लाल, और काफरों की पुकार पहले भी रायगां थी, अब भी रायगां है, एक दिन भी अज़ाब हल्का नहीं होगा। दुनिया के अंदर इंसान समझता है, दुनिया के अंदर जो भी चीज़ है
अल्लाह माफ़ करे, दुनिया की चीज़ें आर्जी होती हैं, जो भी चीज़ है, कोई मशीनरी है, कोई इंसान, कोई जानदार चीज़ है, हर चीज़ है, आखिरकार एक वक्त आता है कि एक चीज़ चल रही है मुस्तकिल, तो कहीं ना कहीं उसको सवाल आ जाता है, कहीं ना कहीं वो बंद हो जाती है, कहीं ना कहीं पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, कहीं ना कहीं आग लगी है वो आग मदहम होना शुरू हो जाती है। अल्लाह फरमाते हैं आखिरत की आग में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। और अगर किसी को ये लगे कि आखिरत की आग हल्की होने लगेगी, अल्लाह फरमाते हैं कुल्लमा खबत ज़िदनाहुम सईरा, जब भी वो हल्की होने लगेगी हम उसको मज़ीद भड़का देंगे। यानी हल्की, यानी इंसान समझता है कि एक चीज़ मुसलसल कैसे चल सकती है। अल्लाह फरमाते हैं अगर तुम्हारे ख्याल के मुताबिक वो हल्की होने लगेगी हम मज़ीद भड़का देंगे, वो हल्की नहीं होगी कभी भी। भले ऐसा इंसान कहेगा जी वो उसमें चमड़े जल जाएंगे, हम जो है वो जो लोग जहन्नम में हैं वो जल जाएंगे और उनके चमड़े तक गल जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं कुल्लमा नज़िजत जुलूदुहुम बदलनाहुम जुलूदन गैरहा लियज़ूकुल अज़ाब, तुम अगर समझते हो कि उनके चमड़े जल जाएंगे गल जाएंगे, हम चमड़े बदल देंगे ताकि वो मज़ीद अजाब चखें। और अजाब को ज़्यादा करने के लिए जिस्मों को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा, एक एक दाढ़ जो है वो ओहद पहाड़ के बराबर हो जाएगी ताकि ज़्यादा अजाब चखें। वल याज़ु बिल्लाह, तो ये सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़े कर दी हुई हैं। एक एक चीज़ अल्लाह ने वाज़े कर दी है, अल्लाह ने बता दिया है कि ये आखरत का मामला हल्का नहीं है, इसको हल्का ना लिया जाए। जन्नत जहन्नम का मामला ये बहुत सेंसिटिव मामला है। फ़ज़ूक़ू फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, सूरह नबा में अल्लाह फरमाते हैं काफिरों को फ़ज़ूक़ू चखो अल्लाह का अज़ाब, फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, हम नहीं तुम्हें ज़्यादा करेंगे मगर अज़ाब में। ही यह अज़ाब बढ़ तो सकता है, कभी कम नहीं हो सकता, कभी हल्का नहीं हो सकता। वला हुम युनज़रून, और ना उन्हें मोहलत दी जाएगी, कोई थोड़ी देर का वक्फ़ा हो जाए, ना थोड़ी देर का वक्फ़ा होगा कि थोड़ी देर के लिए अज़ाब ख़त्म कर दिया जाए या हल्का कर दिया जाए, नहीं। और फिर अजाब एक नहीं है, वो एक तो आग का अजाब है मुस्तकिल, फिर उसके ऊपर खोलते हुए पानी का अजाब है, फिर खोलते हुए जकून के दरख्त का अजाब है, फिर चढ़ने का अजाब है, और फिर अनवा किस्म के अजाब हैं। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला बचाए। तो बहुत कड़ी सज़ा है कुफर की, और इर्तिदाद तो कुफर से भी बढ़कर जुर्म है, इसकी सज़ा तो उससे भी बढ़कर है। फरमाया इल्लल्लज़ीन ताबू, देखिए अल्लाह ताला रहीम व करीम है, अल्लाह ने रास्ता रखा है दुनिया के अंदर। दुनिया जो है ये अमल की जगह है, दुनिया के अंदर किसी को सबक हासिल हो जाए, किसी को मोहलत मिल जाए और वो तौबा कर ले, मिन बाद ज़ालिका, इसके बाद ये जो सारा कुफर किया उन्होंने ईमान लाने के बाद, रसूल को हक जानने के बाद, रोशन निशानियां आने के बाद, जिसने कुफर किया अगर ये भी तौबा कर ले, एक मुशरिक भी तौबा कर ले, बड़े से बड़ा जुर्म करने वाला भी तौबा कर ले, वह असलह और इसलाह कर ले, तौबा काफ़ी नहीं है। मुंह से के मैं तौबा करता हूँ, कुछ देर गुजरे फिर दोबारा वही काम शुरू कर दे, ये तो तौबा नहीं होती। तौबा तो वो होती है जो हकीकी तौबा होती है, जिसके बाद इंसान की इसलाह हो, पिछली ज़िंदगी के अंदर तब्दीली आए। एक बंदा मुँह से के मैं तौबा करता हूँ, वो दिल के अंदर पहले सोच रहा है कि जी कि मैं कौन सी तौबा कर रहा हूँ, मैंने कौन सा बचना है इससे, सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए या अपने आप को मुतमईन करने के लिए। तो ऐसी तौबा तो तौबा नहीं होती। जो तौबा कर ले इसके बाद और इसलाह कर ले, फिर उस पर इसरार ना करे, या कम से कम जब तौबा करे तो तौबा करते वक्त बिल्कुल खालिस सच्चे दिल से तौबा करे, और उस वक्त सच्चे दिल से सोचे कि मैं दोबारा ये काम नहीं करूँगा। अगर बशरी तकाजे के तहत दोबारा हो गया दोबारा तौबा कर ले, तौबा करते वक्त जहन में ये नहीं होना चाहिए कि मुझसे तो बचा नहीं जाएगा, नहीं, तौबा करते वक्त सच्चे दिल से तौबा होनी चाहिए। मगर जो तौबा कर लें इसके बाद, इस सब के बाद भी तौबा कर लें और इस्लाह कर लें, फ़इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, अल्लाह से बढ़कर कौन बख्शने वाला है, फिर अल्लाह से बढ़कर फिर कौन रहम करने वाला है। अल्लाह फरमाते हैं व इन्नी लगफ़ारुल लिमन ताबा व आमना व अमिला सालिहन सुम्मा हतदा, मैं बहुत बख्शने वाला हूँ उस शख्स को जो रुजू कर ले, ईमान ले आए, नेक अमल करे, हदायत याफ्ता हो जाए, मैं तो फिर बहुत बख्शने वाला हूँ। अल्लाह जब बख्शने पर आते हैं फिर अल्लाह ये नहीं देखते कि गुनाह कितने हैं, फिर इंसान के गुनाह जो हैं वो इस आसमान ज़मीन के खला के बराबर भी हों,
अगर इंसान के गुनाह आसमानों तक पहुंच जाएं, अगर इतने ज़्यादा हों तो अल्लाह उनको भी माफ़ कर देते हैं। قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا। ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपने आप पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना होना। अल्लाह तो सारे ही गुनाह माफ़ कर देते हैं। तुम्हें तौबा करनी है, तुम्हें रुजू करना है अल्लाह की तरफ। अल्लाह ताला सिर्फ गुनाह ही माफ़ नहीं करते, बल्कि अल्लाह ताला गुनाहों को नेकियों से बदल देते हैं। जितना बड़ा गुनाह हो, उतनी बड़ी नेकी से अल्लाह उसको बदल देंगे। कोई अल्लाह की तरफ रुजू करके तो देखे, कोई अल्लाह से तौबा करके तो देखे दुनिया के अंदर। ये तौबा याद रखिए, तौबा दुनिया के अंदर होती है। इन्नल लदीन कफरू बाद ईमानिहिम, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया अपने ईमान के बाद, सुम्मज़दादू कुफरन, फिर वो कुफर में भड़ गए, लन तुक़बला तौबतुहुम, हरगिज़ नहीं उनकी तौबा कबूल की जाएगी, औलाइका हुमुद दालून, और यही लोग वो गुमराह हैं। जिन लोगों ने कुफर किया ईमान के बाद, फिर वो कुफर में भड़ गए, इनकी तौबा कबूल नहीं होगी, ये गुमराह हैं। क्या मतलब? पिछली आयात में तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर एक शख्स ईमान लाने के बाद कुफर कर ले, रसूल को हक जानने के बाद, रोशन निशानियां आने के बाद अगर एक बंदा कुफर कर ले, तो अल्लाह ने उसकी सज़ा बयान की, बड़ी कड़ी सज़ा। फिर अल्लाह ने फरमाया अगर वो तौबा कर ले, इस्लाह कर ले, अल्लाह माफ़ कर देंगे। लेकिन इस आयत में अल्लाह क्या फरमा रहे हैं? अगर कोई ईमान लाने के बाद कुफर करे, फिर कुफर में भड़ जाए, उसकी तौबा कबूल नहीं होगी। क्या मुराद है इससे? जी, यानी जो दुनिया में तौबा करे ही ना, जो कुफर पर फौत हो जाए, यानी कुफर करे ईमान लाने के बाद, फिर बजाय इसके कि वो दोबारा तौबा कर ले, वो तौबा करने की वजह कुफर में भड़ जाए, सुम्मज़दादू कुफरन, कुफर में भड़ जाए, फिर उसकी मौत आ जाए, ऐसे शख्स की तौबा कबूल नहीं होगी। यानी जो आखिरत में तौबा करेगा, आखिरत की तौबा, आखिरत में तो हर बंदा तौबा कर लेता है, जब अजाब होता है आखिरत में, जब अजाब को देखेगा हर बंदा तौबा करेगा, हर बंदा दुहाइयाँ देगा। आखिरत छोड़े, कब्र के अंदर हर बंदा तौबा करता है, कब्र छोड़े मरते वक्त हर बंदा तौबा करता है। मरते वक्त जब एक काफिर की मौत आती है, और फिर जब उसे फरिश्ते मार मार कर उनकी जान निकालते हैं, और उसे अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब की वईद सुनाते हैं, उस वक्त काफिर को पता लग जाता है कि मेरी तो ज़िंदगी तबाह हो गई। वो उस वक्त दुहाइयाँ देता है और वो उस वक्त तौबा करता है। फिरौन ने तौबा नहीं की थी, अपने आप को सबसे बड़ा रब कहने वाले ने, लंबी ज़िंदगी अल्लाह ने अता की, लंबी मोहलत दी, लेकिन नहीं, उसने इस्लाह की। उसने कितनी दफ़ा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मुख्तलिफ अजाब आते रहे इस्लाह के लिए, उसकी और आले फिरौन की इस्लाह के लिए। वो कहते थे कि ये अजाब टल जाए, हम ईमान ले आएंगे। जैसे ही अजाब टलता, दोबारा वो ईमान लाने की वजह, वो कहते थे ये अजाब टल जाए, ईमान भी ले आएंगे, बनी इसराइल को भी आपके साथ भेज देंगे। लेकिन जैसे ही अल्लाह का अजाब टलता, तो वो दोबारा अपनी बात पे पक्के हो जाते। तो जब फिर अल्लाह ने मोहलत ख़त्म कर दी, जब अल्लाह ने समुंदर में आग में गर्क करना, जब समुंदर में गर्क करना चाहा, तो उस वक़्त तो फिरौन ने भी तौबा कर ली थी। फलम्मा अदरकहुल गरकु قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين, जब उसे गर्क ने आ लिया, जब वो गर्क होने लगा, तो कहने लगा कि मैं उस पर ईमान लाया जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं, और मैं मुसलमान हूँ। यानी फिरौन को पता था हज़रत मूसा की दावत इस्लाम की है, और मैं इस मौजू पर तफसील से बात कर चुका हूँ। तमाम अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम का दीन दीन इस्लाम था। हज़रत इब्राहिम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा, हज़रत ईसा, हज़रत आदम से लेकर नबी सल्लम, तमाम अम्बिया किराम, तमाम रसूलों का दीन इस्लाम था। तो फिरौन जब गर्क होने लगा, तो कहने लगा, तौबा की उसने, कहने लगा कि मैं ईमान लाता हूँ। मरते वक्त हर शख्स तौबा करता है, कब्र में हर शख्स तौबा करता है, क़यामत में हर शख्स तौबा करता है। ये तौबा मुराद है यहाँ, ऐसी तौबा जो आखिरत में हो, ऐसी तौबा जो दुनिया में इंसान न करे, ऐसी तौबा जो इंसान क़यामत के दिन करे अजाब को देख कर, कब्र में जब उसे अजाब हो तो वो करे, या मरते वक्त जो इंसान तौबा करे, ऐसी तौबा काबिल कबूल नहीं होती। पिछली आयात में जिस तौबा का जिक्र है, वो तौबा है जो ज़िंदगी के अंदर इंसान तौबा करे। इल्लल्लज़ीना ताबू मिन बादि ज़ालिका वअस्लहू फ़इन्नल्लाहा ग़फ़ूरुर रहीम, वो भी कुफर के बाद, मुर्तद होने के बाद, वो तौबा की बात है, अल्लाह वो तौबा भी कबूल कर लेते हैं। कोई बंदा इस्लाम लाने के बाद मुर्तद हो जाए, सिर्फ कुफर नहीं उसने किया, उसने कुफर करके
उसने इस्लाम पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम भी लगाया है, अल्लाह ये तौबा भी कबूल कर लेते हैं अगर एक इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर तौबा कर ले। और बाकायदा उलमाए किराम ने, मुफस्सिरीन किराम ने बयान किया पिछली आयात के शान नज़ूल में, कि जो पिछली आयात हमने पढ़ी हैं आयत नंबर 85 से लेकर आयत नंबर 99 तक, तो मुफस्सिरीन किराम कहते हैं ये असल में एक अंसारी शख्स के बारे में ये आयात नाजिल हुई हैं, जो मुसलमान होने के बाद मुर्तद हो गया था और भाग गया था मदीना मुनव्वरा से, लेकिन फिर उसने रابطہ किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी के ज़रिए, और उसने कहा कि मैं तौबा करना चाहता हूँ, मैं रजू करना चाहता हूँ, तो क्या मेरी तौबा काबिल कबूल है। तो ये आयात नाजिल हुई थी कि अगर एक शख्स ईमान लाने के बाद कुफर करे, मुर्तद हो जाए, फिर भी अगर वो तौबा करे अपनी ज़िंदगी के अंदर, तो तौबा कबूल हो जाती है ज़िंदगी के अंदर, अगर वो सच्ची तौबा करे, ऐसी तौबा जिसमें इस्लाह भी हो, जिसमें अपने गुनाह पर इसरार भी ना हो, जिसमें सच्चे दिल से तौबा हो, तो अल्लाह उस तौबा को भी कबूल कर लेते हैं। लेकिन ये आयत नंबर 90 में जिस तौबा की बात हो रही है, जिस ईमान के बाद कोई कुफर करे और कुफर में भड़ जाए, अब तौबा कबूल नहीं होगी, इससे मुराद है ज़िंदगी में तो उसने तौबा की नहीं, जब तक मोहलत थी तब तक तो उसने तौबा की नहीं, मरते वक्त या तौबा की है उसने, या वो कब्र के अंदर, या वो आखिरत में तौबा कर रहा है, तो ऐसी तौबा है ही नहीं असल में। अल्लाह ताला ने फरमाया तौबा क्या होती है, इन्नमत तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीना यअमलून अस्सुअ बिजहालतिन ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم। तौबा उन लोगों के लिए होती है जो बुरा काम करते हैं, हर बुरा काम, बड़े से बड़ा बुरा काम हो, बिजहालत, इन जहालत में, नदानी में, ثم يتوبون من قريب, फिर जल्दी तौबा कर लेते हैं। जल्दी तौबा से मुराद यानी ज़िंदगी के अंदर इंसान तौबा करे तो जल्दी तौबा है, فأولئك يتوب الله عليهم, यही लोग हैं अल्लाह इनकी तौबा कबूल कर लेता है, अल्लाह इन पर रुजू फरमाता है। सैयदना सुफियान बिन हर्ब رضی اللہ عنہ وارضاہ, आप समझिए पूरी ज़िंदगी तकरीबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ते हुए गुजर गई जंगों के अंदर, और आप कुफार के सरदारों की हैसियत से आप शरीक होते रहे, लेकिन फतह मक्का से पहले उन्होंने इस्लाम कबूल किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम कबूल किया है, तो ज़िंदगी की तौबा वो कबूल होती है। अल्लाह तौबा कबूल करते हैं, अल्लाह ताला तो हर गुनाह की तौबा कबूल कर लेते हैं, 100 कत्ल के बाद भी तौबा कबूल कर लेते हैं, शिर्क की तौबा भी कबूल कर लेते हैं, इर्तिदाद की तौबा भी कबूल कर लेते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अलम यालमु अन्नल्लाहा हुवा यक़बलु तौबता अन इबादिही व याफ़ू अनिस्सय्यिआत, क्या लोग नहीं जानते कि अल्लाह तौबा कबूल करते हैं अपने बंदों से, वयाफ़ान सयात, अल्लाह गुनाहों से माफ़ी दे देते हैं। कोई बंदा अल्लाह रुजू करके तो देखे ज़िंदगी के अंदर, लेकिन फरमाया कि एक बंदा ज़िंदगी के अंदर तौबा नहीं करता, कब्र में, आखरत में, या मरते वक्त तौबा करता है। फरमाया वलैसत तौबतु लिल्लज़ीना यअमलून सयात, उनकी तौबा काबिल कबूल नहीं है जो एक मिनट फरमाया कि जी सूरह निसा आयत नंबर 18 अल्लाह फरमाते हैं उनकी तौबा नहीं है जो गुनाह करते रहें, हत्ता इज़ा हज़र अहदहुमुल मौत क़ाल इन्नी तुबतुल आन, हत्ता के जब मौत आ जाए तो वो कि मैं अब तौबा करता हूँ, ये तौबा काबिल कबूल नहीं है। वल्लज़ीन यमूतून वहुम कुफ्फार, और ना उन लोगों की तौबा जो इस हालत में तौबा करें कि वो मर जाएं और वो काफिर हों फिर मरने के बाद तौबा करें, यानी कोई शख्स मरते वक्त तौबा करे या कुफर के हालत में मर जाए, इनकी तौबा काबिल कबूल नहीं है। यानी वो कब्र में तौबा करे या आखरत में तौबा करे या मरते वक्त तौबा करे, मरते वक्त तौबा काबिल कबूल नहीं है, मरने से पहले हर वक्त की तौबा काबिल कबूल है। एक इंसान सेहत के हालत में तौबा करे, एक इंसान बीमारी के हालत में तौबा करे, एक इंसान ऐसे मरज में मुब्तला हो जाए कि अल्लाह माफ़ करे कैंसर में, एड्स में, कोई ऐसा मरज जिससे इंसान ठीक नहीं हो सकता, अगर इंसान ऐसे मरज में भी हो फिर तौबा करे, फिर तौबा अल्लाह कबूल कर लेते हैं। सिर्फ अल्लाह कब तौबा कबूल नहीं करते, हदीस मुबारका में आता है इंसान की तौबा कबूल होती रहती है, मालम युगरगिर, जब तक उसकी जान हलक में नहीं पहुँचती, वरना इंसान मरज़ुल मौत में ऐसे मरज से तौबा करे, ऐसे मरज में तौबा करे जिसमें उसको ठीक होने की उम्मीद ना हो, बिल्कुल सूख के कांटा हो जाए
किसी बीमारी की वजह से और उसे लगे कि मैं अब गया, आज गया, कल गया, ऐसे शख्स की भी तौबा कबूल हो जाती है। अल्लाह तो इतने गफूर और रहीम है। जब तक जान निकलना नहीं शुरू होती, हाँ जिसकी जान निकलना शुरू हो जाए, मैं कहता हूँ कि सज़ाए मौत का कैदी हो कोई, उसे पता हो कि कल मैंने फांसी चढ़ जाना है, कल मुझे मौत की सज़ा मिल जानी है, वो तौबा करे, अल्लाह उसकी भी तौबा कबूल कर लेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब मरज़ुल मौत में थे और उनको भी पता था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और जो उनके साथी थे उनको पता था कि अब ये इनके लिए बचना मुश्किल है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त उन्हें फरमाया कि चचा कलमा पढ़ लें, वो हाथ जो लगा भी हाँ इंदल्ला, मैं अल्लाह के यहाँ कोई बातचीत करने के काबिल होऊंगा, कोई अल्लाह के यहाँ कोई झगड़ा करूँगा, कोई बात करूँगा, कोई सिफारिश करूँगा, लेकिन चचा ने कलमा नहीं पढ़ा। तो पिछली आयत और इस आयत में कुरान करीम में कंट्राडिक्शन हो ही नहीं सकता, टकराव हो ही नहीं सकता। तो पिछली आयत में उस तौबा की बात है जो तौबा ज़िंदगी के अंदर हो, एक इंसान शिर्क के बाद मुर्तद होने के बाद तौबा कर ले तो उसकी भी तौबा कबूल हो जाती है, 100 कत्ल के बाद भी तौबा कर ले वो कबूल हो जाती है। और इस आयत करीमा में आयत नंबर 90 जो हम पढ़ रहे हैं, इसमें अगर एक इंसान ईमान लाने के बाद कुफर करे, कुफर में भड़ जाए और मर जाए तौबा ही ना करे, या मरते वक्त तौबा करे जान निकलते वक्त, जैसे फिरौन ने की थी, उसकी जान निकलना शुरू हो जाए फिर तौबा करे, फिर ऐसे शख्स की तौबा कबूल नहीं होती। अल्लाह ने फिरौन को फरमाया था आल आना वक़द आसई था कबल वकुन तो मिनल मुफसिदीन, क्या तू अब तौबा करता है, इससे पहले तू नाफरमानी करता रहा और तू फसादी था, फसाद करता रहा, अब तौबा कबूल नहीं होगी। तो इस आयत करीमा में उन लोगों की बात है जो मरते वक्त तौबा कर रहे हैं उनकी तौबा कबूल नहीं होगी, या जो कुफर पर फौत हो गए हैं और वो कब्र में या आखिरत में तौबा करें। मरते वक्त हर शख्स तौबा करता है, कब्र में हर शख्स तौबा करता है, आखिरत में हर शख्स तौबा करता है, लेकिन अब वो तौबा का वक्त ख़त्म हो जाता है, तौबा का वक्त सिर्फ ज़िंदगी के अंदर है। आपका कोई सवाल था? अल्लाह माफ़ करे, तो डरना चाहिए अल्लाह से, अल्लाह बहुत गफूर और रहीम है, लेकिन जब कोई अल्लाह का नाफरमान हो और फिर अल्लाह से तौबा ना करे और अल्लाह की रहमत का तलबगार ना हो तो फिर अल्लाह की सज़ा से भी डरना चाहिए, अल्लाह माफ़ करे। तो अल्लाह की सज़ा बड़ी सख्त है जो तौबा ना करे, जो तौबा कर ले अल्लाह बड़े से बड़े गुनाह माफ़ कर देते हैं। फरमाया इन्नल लदीना कफरू व मातू व हुम कुफारुन फलन युक़बल मिन अहदिहिम मिलुल अर्ज़ ज़हबन वलौ इफ्तदा बिह, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, व मातू और वो मर गए, व हुम कुफारुन और वो काफिरी थे, फलन युक़बल मिन अहदिहिम मिलुल अर्ज़ ज़हबा, बस हरगिज़ नहीं कबूल किया जाएगा इनमें से किसी एक से मिल उल अर्द रहबा, ज़मीन भरी हुई सोने की, वला विफ्तदा भी, अगरचे वो फिदिया भी दे दे। तो अल्लाह फरमाते हैं जो जिन्होंने कुफर किया और कुफर में मर गए तो ऐसे शख्स से तो कुछ भी काबिल कबूल नहीं है, आखरत में, कब्र में, आखरत में कुछ भी काबिल कबूल नहीं। तो गोया कि पता लगा पिछली आयत करीमा और इस आयत को सामने रखें कि मरने के बाद कोई तौबा नहीं है कब्र में और आखरत में, और अगर मरते वक्त कोई तौबा कबूल कर कोई तौबा करे उसकी तौबा भी काबिल कबूल नहीं है। हाँ, उससे पहले पहले तौबा कबूल हो सकती है, अगर एक बंदा मरते वक्त तौबा करे या कुफर में मर जाए फिर वो तौबा करे कब्र में या आखरत में, चाहे वो ज़मीन भरी हुई सोने की देना चाहे। पहली बात है कि आखरत में किसी के पास फूटी कौड़ी नहीं होनी, दुनिया से इंसान जाता है खाली हाथ जाता है, कुछ नहीं उसके हाथ में होता, सिर्फ नेकियां या बुराइयां होती हैं। अगर सोने की भरी हुई ज़मीन दे दे, होगी नहीं किसी के पास, अगर बिलफर्ज हो, और अगर बिलफर्ज किसी के पास हो अब वो सोने की भरी हुई ज़मीन देने की हिम्मत कर ले, दुनिया में तो किसी के पास थोड़ा सा पैसा आ जाए वो हाथ रोक लेता है, अल्लाह इन इंसान लाया तो आप कुछ सोने की भरी हुई ज़मीन अगर हो तो कैसे दे, दुनिया में अगर किसी के पास इतना सोना हो कोई अल्लाह के रास्ते में नहीं देता, तो मरते वक्त तो मरने के बाद तो कुछ भी हाथ में नहीं होगा,
अगर उसके पास सोने से भरी हुई ज़मीन आ जाए बिलफर्ज़ और वो दे भी दे तो कबूल नहीं होगी उससे, क्योंकि काफिर का कोई अमल काबिल कबूल नहीं है। काफिर का कोई अमल दुनिया में भी काबिल कबूल नहीं है, कुफर के साथ दुनिया में कोई नेक अमल काबिल कबूल नहीं है। अभी मोहलत मौजूद है, कुफर के साथ नेक अमल काबिल कबूल नहीं है तो मरने के बाद कैसे काबिल कबूल होगा। उलाइक लहुम अज़ाबुन अलीम, यही लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अज़ाब है, वमा लहुम मिन नासिरीन, और इनका कोई मददगार नहीं है।